खांसी एक आम समस्या है जो साल में एक दो बार लगभग हर इंसान को होती है। ये अक्सर वायरल इन्फेक्शन की वजह से ठीक होती है और अपने आप ठीक भी हो जाती है। लेकिन हम सब इलाज के लिए जल्दबाजी में मेडिकल स्टोर से कोई भी कफ सिरप खरीद लेते हैं। ये आदत खास कर बच्चों के लिए बहुत खतरनाक साबित हो सकती है। हाल ही में देश के कई हिस्सों में कफ सिरप की वजह से बच्चों की मौतों की खबर आ रही है। इन खबरों ने और भी लोगों को गंभीर बना दिया है। स्वास्थ्य मंत्रालय भी ये सलाह देता है कि 5 साल से कम उम्र के बच्चों को कफ सिरप नहीं देनी चाहिए। तो सवाल ये उठता है कि खांसी होने पर सही और सुरक्षित इलाज क्या है। सबसे पहले समझते हैं कि खांसी क्या है। खांसी कोई बीमारी नहीं बल्कि हमारे शरीर का एक रक्षा तंत्र है। ये फेफड़ों और गले में जमे बलगम या किसी बाहरी कण को बाहर निकलने का एक प्राकृतिक तरीका है। खांसी मुख्य रूप से 2 तरह की होती है। एक होती है सूखी खांसी, ये गले में जलन या एलर्जी के कारण होती है। एक होती है गीली खांसी जो कि बलगम वाली भी कहलाती है। ये सर्दी जुकाम या इन्फेक्शन का बड़ा संकेत होती है जिसमें फेफड़ों में जमा बलगम बाहर निकलता है। इलाज करने से पहले खांसी की वजह जानना जरूरी है। अगर एलर्जी, धूल या धुएं की वजह से खांसी हो रही है तो उस वजह को दूर करते ही खांसी में आराम मिल जाएगा। अब बात करते हैं कि बच्चों के लिए कफ सिरप जानलेवा क्यों है। बाजार में मिलने वाले ज़्यादातर ओवर द काउंटर ओटीसी कफ सिरप छोटे बच्चों के लिए बेहद खतरनाक हो सकते हैं। इसके कुछ मुख्य कारण हैं। कई सिरप में कोडीन जैसे नशीले पदार्थ होते हैं जो बच्चों के दिमाग और स्वन तंत्र पर बहुत बुरा असर डालते हैं। इनके इस्तेमाल से बच्चों की सांस धीमी पड़ सकती है, उन्हें बहुत ज़्यादा नींद आ सकती है, उल्टियाँ हो सकती है और गंभीर मामलों में मौत भी हो सकती है। नींद लाने वाले एंटी एलर्जिक, इनमें ऐसे तत्व भी होते हैं जो बहुत गहरी नींद लाते हैं। ये वयस्कों में भी चक्कर या दिल की धड़कन बढ़ने जैसी समस्या पैदा कर सकते हैं। याद रखें, 5 साल से छोटे बच्चों को बिना डॉक्टर की सलाह के कोई भी कफ सिरप देना जानलेवा हो सकता है। उम्र के हिसाब से भी खांसी का सुरक्षित इलाज होता है। हर उम्र के लिए इलाज का तरीका अलग होता है। आइए जानते हैं कि किस उम्र में क्या करना चाहिए। देखिए, सबसे पहले है नवजात शिशु 0 से 6 महीने। इस उम्र में किसी भी तरह की दवा या घरेलू नुस्खा आजमाना खतरनाक हो सकता है। अब क्या करना चाहिए? बच्चों को नियमित रूप से माँ का दूध पिलाते रहे, ये उसकी इम्यूनिटी को बढ़ावा देता है। अगर बच्चों को सांस लेने में तकलीफ या बुखार हो तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। अब आते हैं 6 से 12 महीने के बच्चे पर। किसी भी तरह का कफ सिरप या शहद ना दें। 1 साल से छोटे बच्चों के लिए शहद सुरक्षित नहीं है। आप एक साफ सूती कपड़े को हल्का गर्म करके बच्चों के सीने की सिकाई कर सकते हैं। बुखार, तेज सांस, घबराहट की आवाज़ आना या बच्चे के खाना पीना कम कर देने पर फौरन डॉक्टर को दिखाएं। अब है 1 से 4 साल के बच्चे। इस उम्र में भी ओटीसी सिरप से पूरी तरह बचना चाहिए। घरेलू उपाय ही सबसे बेहतर है। बच्चे को हल्का गर्म पानी पिलाएं। नाक बंद होने पर सलाइन ड्रॉप का इस्तेमाल करें। 1 साल से बड़े बच्चों को 2.5 से 5 ml शहद दे सकते हैं। अगर रात में खांसी बढ़ जाए, नींद में दिक्कत हो या सांस में घबराहट की आवाज़ आए तो बाल रोग विशेषज्ञ को दिखाएं। 4 से 12 साल तक के बच्चों के लिए क्या होता है कि इस उम्र में बच्चों को भी मल्टी इंग्रेडिएंटलिक दवाओं का मिश्रण वाले सिरप देने से बचें। उन्हें खूब पानी पीने की आदत डालें। नाक बंद होने पर सलाइन वाटर से नाक साफ करना फ़ायदेमंद होता है। अगर डॉक्टर दवा ज़रूरी समझते हैं तो वो अक्सर सिंगल इंग्रेडिएंट वाली दवाएं देते हैं, जैसे सूखी खांसी के लिए डेक्स्ट्रोमेथोर्फन या गीली खांसी के लिए गुआइफेनेसिस। 12 साल से 18 साल तक के लिए इनका इलाज वयस्कों की तरह ही होता है, लेकिन कोडिन युक्त सिरप से बचना चाहिए। उन्हें धूम्रपान और दवाओं के दुरुपयोग के खतरों के बारे में जागरूक करें। एलर्जी होने पर डॉक्टर एंटीहिस्टामाइन का या नेजल स्प्रे की सलाह दे सकते हैं। खांसी के इलाज में सेल्फ मेडिकेशन सबसे बड़ी गलती है। एक सामान्य सी दिखने वाली खांसी की दवा आपके और आपके बच्चे के लिए गंभीर खतरा बन सकती है। इसलिए हमेशा सुरक्षित उपाय अपनाएं और ज़रूरत पड़ने पर डॉक्टर की सलाह लेने में बिल्कुल भी संकोच न करें। इसी तरह की और खास रिपोर्ट देखने के लिए सब्सक्राइब करिए रॉयल पत्रिका को। धन्यवाद।